वेलकम टू कुकिंग टॉक उर्दू। आज मैं बना रही हूँ दूध दुलारी और मैं इसमें जो अशिया दरकार हैं वो मैं आपको साथ साथ बताती हूँ। सबसे पहले मुझे चाहिए 3 लीटर दूध जो मैंने बॉयल होने के लिए रखा हुआ है। इसको आधा घंटे के लिए बॉयल करेंगे हल्की आंच पर। और मुझे चाहिए रंगीन कलरफुल पास्ता, इसको मैं बॉयल करूँगी। एक पैन में मैंने गर्म पानी रखा है जिसको उबाला आ चुका है। अब इसमें ये सेवइयाँ 4 मिनट के लिए बॉयल होंगी। दूध में जाएगी चीनी 4 चम्मच। पास्ता मैंने बॉयल होने के लिए रख दिया है। अब इसमें जो चीज़ें चलेंगी वो मैं आपको बताती हूँ। कंडेंस्ड मिल्क 1 पैकेट, मैंगो जेली आधा पैकेट, बनाना जेली आधा पैकेट, वनीला कस्टर्ड 4 चम्मच खाने के, कॉकटेल फ्रूट टीन 1 बड़ा, आधा किलो रसगुल्ले या चमचम जो आप लें। ये आधा कप मैंने दूध का लिया है कस्टर्ड क्रीम बनाने के लिए। और 1 लीटर मुझे चाहिए पानी। दूध में चीनी डाल चुकी हूँ मैं। अब इसमें मैं कंडेंस्ड मिल्क डालूंगी। अब अच्छी तरह इसमें चम्मच चलाएंगे। दूध को हमने कढ़ाना है। जब इसकी रंगत थोड़ी तब्दील हो जाएगी तो बाकी का काम हम बाद में करेंगे। दूध बॉईल हो रहा है, पास्ता सेवइयाँ भी बॉईल हो रही हैं। इतना मैं कस्टर्ड क्रीम बना लूँ। कस्टर्ड के लिए मिक्सचर तैयार है। सेवइयाँ भी बॉईल हो चुकी हैं। अब मैं इसको छानूंगी और इसमें से ठंडा पानी गुजार लूँगी। पास्ता बॉईल हो गया है। इसको मैंने छानकर ठंडा पानी इसमें गुजारा है। अभी दूध को आधा घंटा नहीं हुआ है। जब तक दूध तैयार होता है हम जेली बनाते हैं। एक पैन में 1 कप पानी बॉईल करें और आधा पैकेट जेली। दूध को अभी आधा घंटा नहीं हुआ है, 15 मिनट हो चुके हैं। 15 मिनट अभी बाकी हैं। इतना हम जेली बनाते हैं। एक पैन में 1 कप पानी मैंने बॉईल किया है और 2 चम्मच मैंने ली है बनाना जेली। जेली डालते जाएंगे, चम्मच चलाते जाएंगे। और जब जेली अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो ये तैयार हो जाएगी। ये जेली तैयार हो गई है। ये बनाना जेली है। ऐसे ही मैं मैंगो जेली भी तैयार करूँगी। दूध मेरा तकरीबन आधा तैयार हो चुका है और ये काफ़ी हद तक कम भी हो गया है और गाढ़ा भी हो गया है। ये देखें। अब मैं इसमें तकरीबन 1 से 1.5 गिलास पानी शामिल करूँगी। पानी मैंने इसमें शामिल कर दिया है। इसमें चीनी कम रखेंगे क्योंकि जो चीज़ें इसमें जाती हैं वो सब मीठी होती हैं।
पानी डालने के बाद दूध को उबाला आ गया है। क्योंकि ये काफ़ी गाढ़ा हो जाता है और हम इसको कढ़ाते हैं, इस वजह से ये कम भी हो जाता है। लेकिन हम इसमें पानी डालकर इसको बराबर इस वजह से करते हैं कि हमें जो इसका जायका चाहिए होता है, करीमी जायका, वो हमें मिल गया होता है। कढ़ाने से जो इसका जायका आता है वो ही चाहिए होता है, पानी डालने से उस जायके में कोई तब्दीली नहीं आती। अब मैं इसमें कस्टर्ड शामिल करूँगी और इसमें वनीला ही कस्टर्ड चलता है, कोई और फ्लेवर इसमें मज़ा नहीं देगा। अब इसको अच्छी तरह से बनाऊंगी। कस्टर्ड डालने के बाद हम इसको 2 मिनट पकाएंगे और फिर साथ ही इसमें पास्ता सेवइयां डाल देंगे। पास्ता सेवइयां डालने के बाद इसको 2 से 3 मिनट के लिए और पकाएंगे। ये मेरी दूध दुलारी तैयार हो चुकी है। अब मैं इसकी फ्लेम बंद करने लगी हूँ। अब इसको हम ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद बाकी चीज़ें हम इसमें बाद में डालेंगे। ये याद रखिएगा, गरम गरम इसमें नहीं डलेगा। अब इसको ठंडा करने के बाद ही बाकी की चीज़ें इसमें जाएंगी, ऐड होंगी। ये देखें, ये बिल्कुल ठंडी हो चुकी है। ये बात याद रखें कि इसमें गरम में कुछ भी शामिल नहीं करते सिवाय पास्ता सेवइयों के। अब मैं इसमें कॉकटेल 3 फ्रूट डालूंगी। अगर आप चाहें तो ताज़ा फ्रूट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन शर्त ये है कि फ्रूट मीठा होना चाहिए। आप मीठे फ्रूट जैसे केला हो गया, आम हो गया, चीकू भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह के फ्रूट आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं इसमें डालूँगी चमचम। इसमें मीठा इसी वजह से कम रखते हैं कि इसमें ये जो चीज़ें जाती हैं, ये फ्रूट भी मीठे होते हैं, चमचम भी मीठी होती है, बहुत ही ज़्यादा मीठी होती है। ये देखिए, बहुत ही मज़ेदार दूध दुलारी तैयार है। अब इसमें मैं जेली डालूँगी, ये मैंगो जेली। और ये बनाना जेली। अब मैं आपको ये डिश आउट कर दिखाती हूँ।